भैया हम दोनों साथ में खेलेंगे, बहुत मजा आएगा। नहीं सानवी, मैं बॉल नहीं शेयर करूँगा। आइडिया, अब देखो मैं खेलने के लिए क्या लेके आऊंगी। अरे वाह, ऑरेंज स्लाइड। इस स्लाइड में बॉल डाल के देखता हूँ। मेरा बॉल मैजिक से कहाँ चला गया? ये देखो मेरा 3D टॉय हेलीकॉप्टर। सानवी, क्या मुझे हेलीकॉप्टर खेलने दोगे? हाँ भैया, मैं तो शेयर करूंगी, साथ में खेलेंगे। थैंक यू सानवी, मुझसे शेयर करने के लिए। मस्ती वीडियोस देखना है तो सब्सक्राइब करें। सानवी के लिए लाइक करें।